क्या बोल रहे हैं पब्लिक? अभी हम लोग जा रहे हैं, किधर जा रहे हैं भाई लोग? मुंबई से तिरुपति बालाजी का ट्रिप है भाई हम लोग का। अभी हम लोग मुंबई से तिरुपति का हम लोग ट्रैवलिंग कर रहे थे, तो अभी अपन किधर पहुंचे भाई लोग? बताओ। गोटी गोटी गोटी। भाई लोग 1.5 दिन का सफर करके अभी हम लोग किधर पहुंचे? बताओ भाई लोग किधर पहुंचे आप लोग? पहुंच गए गोविंद राज निवास रेस्ट रूम के यहाँ पे। बाकी पब्लिक आप लोग देख सकते हो पीछे इधर हमारे ग्रुप के मेन लीडर इधर है पीछे।
अभी हम लोग आए थे तिरुपति बालाजी, 3 दिन हो गया, 3 दिन का हम लोग रिटर्न जा रहे हैं अभी मुंबई। 3 दिन का ट्रैवलिंग जो था, 3 दिन का ट्रिप हो चुका हम लोग। ये हम लोग के मेन ग्रुप का लीडर है, देखो इधर बचकाने, देख सकते हो बचकाने को। आप पीछे से हमारे मेन ग्रुप के लीडर के समझ आ चुके हैं। आप पीछे से हमारे मेन बॉस